बात करते हैं नित्य स्थिति की। नित्य स्थिति यानी कि जिसमें इतनी स्थिरता हो, जहां आना जाना हो ही नहीं, जहां कोई भी किसी भी प्रकार का परिवर्तन ना हो, और जो काल से परे हो, समय से परे हो। ऐसी स्थिति कहां मिलेगी? कुछ गुरुओं का कहना है कि वो जो नित्य है, जहां आना जाना नहीं होता, वह किसी लोक परलोक, किसी ऊपर निज धाम या परम धाम का नाम दे देते हैं कि मरने के बाद आप कहीं ऊपर जाओगे। लेकिन ये बात बचकानी साबित होती है, क्योंकि हर लोक परलोक की अपनी एक सीमा होती है। अब इसके विपरीत जब कोई भी दिशाएं बनी नहीं थी, जब यह बचकानी बातें थी ही नहीं कि क्या ऊपर क्या नीचे, तब वह परमात्मा कहां पर था? यह बड़ा आश्चर्य होता है इनकी बातों को सुन के, क्योंकि जिसमें नित्यता है उसी में स्थिरता है, और वह हर परिवर्तनों से रहित है। अंदर बाहर ये बात की बातें हैं, लेकिन जब अंदर बाहर था ही नहीं, जब ऊपर नीचे की बातें ही नहीं थी, जब कोई दिशाएं भी नहीं थी, तब वह कहां पर था?